Fly with the stars, sound free. Party all day, every weekend. Make it boom boom to the beat. एक महीने का हो गया बहुत बढ़िया रेस्ट। अब करने हैं बहुत बड़े बड़े धमाके, मतलब 12 महीने 12 ट्रिप। ये 10 हुए, 2 और ऐड कर लो तो भाई बहुत बढ़िया बढ़िया प्लान है इस साल। पर छोटी सी दिक्कत है बाइक में, तो जो आज सबसे पहला काम है अपनी बाइक ठीक करानी। जो प्रॉब्लम है वो बाहर चल के बताऊंगा, पर पहले यहाँ से निकलते हैं और धमाके के लिए रेडी हो जाओ। अरे रुको रुको, एक चीज मंगवाई है मैंने। एक्चुअली क्या है, मेरे गोप्रो की जो बैटरी है वो खराब हो गई थी, तो इसलिए मैंने नई बैटरी मंगाई है हीरो 8 की। तो इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ठीक है ठीक है, कोई ना कोई ना। बड़ी अच्छी पैकिंग की हुई भाई। ओ पैकिंग के अंदर पैकिंग, और उसके अंदर एक छोटी सी बैटरी, नन्ही मुन्नी सी। यार एक्चुअली क्या है, जो मेरी गोप्रो की बैटरी है वो खराब हो गई है, फूल गई है, और ठंड में ना जल्दी खत्म भी हो जाती है। तो नई बैटरी चाहिए थी, नई बैटरी मंगवा ली है। अब इसको गोप्रो में फिट करता हूँ। पर एक चीज और जो कि काफी दिनों से मैं भी मिस कर रहा हूँ, आप भी क्या पता मिस कर रहे होंगे, बताऊं क्या? मोटो ब्लॉगिंग। तो अब निकलते हैं फटाफट अपना सेटअप तैयार करके और फिर बाइक पे मिलते हैं। वाह भाई वाह, क्या बढ़िया धूप निकली हुई है। देखो ठंडी हवा तो चल रही है, बट स्टिल धूप अच्छी है तो ठंड कम है, और ठंड कम है तो हम चल दिए। तो बाइक चल चुकी है 22,146 किलोमीटर और टाइम हो चुका है 10:50। तो एक्चुअली मैं बताया था ना भाई स्टार्टिंग में वीडियो में कि भाई बाइक में प्रॉब्लम आ गई है। तो बाइक की जो प्रॉब्लम वो ये है कि जो उसका पीछे वाला टायर है वो फ्लैट हो चुका है। 22,000 चलने के बाद तो ऑब्वियस ही बात है कि भाई टायर है वो चेंज कराना ही पड़ेगा। तो मैं जा रहा हूँ बाइक का टायर चेंज कराने, क्योंकि यार अब देखो वैसे तो ना अभी ये चल जाती है और 1,000-1,500 किलोमीटर चल जाती है। ठंड का जो टाइम है वो निकल जाता आराम से। कहीं जाके मेरे को अप्रैल या मई में चेंज कराने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ठंड में आपको पता है ज़्यादा हवा नहीं निकलती, तो जो काम है वो बन जाता है। बट सीन ये है, जो टायर की ग्रिप है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। जैसे ही मतलब छोटी मोटी रोड़ी आती है ना, या ब्रेक मारता हूँ तो जो टायर है वो स्लिप हो जाता है, जिसकी वजह से चेंज कराना पड़ेगा टायर। दूसरी बात देखो, वो भी एडजस्ट हो सकता है, बाइक थोड़ी स्लो चला लो। देखो दूसरी बात ये है, आपको पता है मेरे को ट्रिप पे जाना होता है। हाँ वो बात अलग है कि काफ़ी टाइम से हम एक्टिव नहीं थे, बट अब 2022 आ गया है, तो अब जो एक्टिव होने की स्पीड है वो भी थोड़ी तेज़ हो जाएगी। मतलब कहने का यह है कि पहले हम ट्रिप लगाते थे 2-3 महीने में एक बार, बट अब ये हो गया है कि हर महीने एक ट्रिप तो लगाना ही लगाना है। तो जनवरी का जो ट्रिप है वो पास में ही है, और मैं नहीं चाहता कि एक बड़े ट्रिप पे बाइक को ऐसी हालत में ले जाऊं जिसका जो टायर है वो फ्लैट हो। यार पंचर हो जाए, टायर फट जाए, सो दिक्कत। नजफगढ़ में काफ़ी चेंज आ गया है जब से मेट्रो आई है। पता है काफ़ी लंबे टाइम के बाद मोटो ब्लॉग कर रहे हैं ना, तो थोड़ा सा मतलब एक पहले था ना कि क्लिक के हाँ भाई फटाफट ऐसे ऐसे बोलना है, तो वो चीज़ थोड़ी सी मिस हो रही है। बट कोई बात नहीं, वो तो 1-2 वीडियो की बात है, क्योंकि यार ब्रेक काफ़ी लंबा हो गया है। स्पीति की बात से है ना, कोई भी मोटो ब्लॉग बनाया नहीं है। तो जो दुकान है MRF की वही आसपास में है। बाकी अभी मैंने रुक के एक जगह सीएट के टायर का प्राइस पता किया था, तो वो बोल रहे थे 2500। MRF का पता किया था फ़ोन करके, तो उन्होंने बताया था 3100। पर देखो सीन ये है कि जो MRF है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ, मेरी बाइक में जो टायर है वो MRF का ही है। तो एक भरोसे वाली बात है ना कि हाँ इस टायर ने अच्छा परफॉर्म किया है, तो ठीक है, इसलिए MRF पे ही आ गए हैं। 500-600 की तो कोई बड़ी बात नहीं होती, चीज़ अच्छी होनी चाहिए। और MRF नो डाउट ज़्यादा अच्छा है सीएट से, ऐसा मुझे लगता है। आपको पता नहीं क्या लगता है, बट मेरे को जो लगता है वो मैंने बताया आपको। है पूछ का प्राइस एक बार R17 है। यार इसके टायर महंगे हो गए तो मैं नहीं लगवा रहा, अगर सस्ते होंगे 3,000 से कम पे हो गए तो लगवा लेंगे, वरना MRF देखो सामने ही है। तो वो है, ये मोटी गुड्डी वाले कहते हैं वो। हाँ हाँ, तो वो टायर इस साइज में बना नहीं सकते हैं, क्योंकि ये विड्थ चौड़ी है। अब मानो ये वैगनआर आल्टो का टायर है 145 है ये, और ये 135 है। इसमें बस एक उंगली का फर्क है इस टायर में और इस टायर की चौड़ाई में। ऑफ रोड वाला टायर दिखाना है एक बार। ऑफ रोड वाले भैया होती नहीं है दूसरे आते हैं, तो फिर बड़ी बाइकों के लिए थोड़ी सी गुड्डी आ गई थी। ये मतलब सेम टायर है ये वाला? हाँ जी, नहीं साइज अलग है। अच्छा अच्छा, इस साइज में है।
नहीं, इस साइज में नहीं। Okay. इस साइज में खाली मिशलिन नहीं आया है, बस एक ही कंपनी रखता हूँ खाली मिशलिन। सीएट भी रखता हूँ टायर, सीएट में घिसावट इतनी ज़्यादा है और साइड से क्रैक आ जाएंगे आपकी बाइक में। ये MRF से अच्छा है। वर्ल्ड की नंबर 1 कंपनी है, मैं नहीं कह रहा, नेट पे चेक कर लो कभी। और माइलेज पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा ना उसकी, कुछ नहीं। तो कर दो फिर चेंज। ये वाला था। तो भाई टायर फाइनल हो गया है, ये वाला। चलो इसका KTM का इसे बोलते सडन प्लान चेंज। अभी मैं मतलब तारीफ कर रहा था MRF ये MRF हो, बट सीन ये है मिशलिन में मेरे को अच्छी डील मिल गई है 3300 और 5 साल की वारंटी। मतलब टायर अगर फट भी जाएगा ना तो भाई ये चेंज कर दें फ्री में। तो इससे अच्छा क्या है, आपको पता है मेरे को लॉन्ग लॉन्ग ट्रिप पे जाना होता है, तो भाई टायर अच्छी क्वालिटी का चाहिए। तो मैं दिखाता हूँ टायर कैसे होगा। ये है भाई नया टायर अपना, मजबूत वाला, एकदम मजबूत वाला। एक दो तीन चार, टोटल 4 ही पिंचर है। टायर अच्छा था, अच्छा साथ दिया, कभी धोखा नहीं दिया। अब देखिए नया टायर क्या कमाल करेगा। हाँ देखो ये पुराना टायर है, ये नया टायर है, कितना ज़्यादा फर्क है दोनों टायर्स में। तो इसलिए बोलते हैं कि जब भी आपको लगे कि टायर ख़त्म हो गया है तो भाई फटाफट नया टायर ले लो। तो मुश्किल से 15 मिनट लगे हैं और जो टायर है वो एकदम नया हो गया है। बाइक पीछे से नई नई लग रही है ना, देखियो ऐसी मस्त सी। हटा लो भाई, इस टायर को हटा लो, इस टायर को हटा लो। तो वाह, स्वैग देख रहे हो इनका। ठीक है, हमें क्या है, इनकी दुकान के सामने पड़ा रहेगा, उठा लेंगे इनको जो तो टायर चेंज हो गया है। अब जाना है केक वाली दुकान पे केक लेने, पापा का जन्मदिन है तो हैप्पी बर्थडे मेरे पापा को। हाँ ये उसी का है भाई। तो ये केक लिया है भाई 630 रुपये का। नाम लिखना है कुछ? हाँ इस पर लिख दो, पापा लिख दो। पापा। हाँ, और वो लगा दियो हैप्पी बर्थडे वाला। तो भाई ने पेमेंट कर दी है, अब निकलते हैं और घर जाते हैं। अरे अभी पता है क्या हुआ, एक मस्त चीज़ हुई है। मैंने कैमरा लगा ही रखा है, तो लोग पूछते हैं कि भाई यूट्यूब चैनल है। मैं बोला हाँ है। तो बोले कौन सा चैनल है? मैं बोला फ़ोन दो। उन्होंने अपना फ़ोन पकड़ाया और मैंने फटाक से चैनल सब्सक्राइब कर दिया। तो ये फ़ायदा है, आज जहाँ पे टायर चेंज कराया उनके फ़ोन में भी अपना चैनल सब्सक्राइब किया है, जहाँ से केक लिया वहाँ से भी उनके फ़ोन में चैनल सब्सक्राइब किया है। तो फ्री फंड में आज 4-5 सब्सक्राइबर बढ़ गए, मज़े आ गए। तो अब चलते हैं घर की तरफ और फिर एक छोटी सी चीज़ और लेके आए हैं पापा के लिए, वो दिखाता हूँ मैं आपको। तो ये है वो स्पेशल गिफ्ट जो पापा को दिया है छोटे भाई ने। मैं तो सिर्फ फोटो खिंचवा रहा हूँ, भाई ने ही दिया है। तो भाई टायर डलवाया है मैंने मिशलिन का 3300 का। MRF का पता क्या था, वो था 3100 का, और सीएट का था वो था 2500 का। तो इस वीडियो को हम यही खत्म करते हैं, मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो पता है क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, दोस्तों के पास शेयर करना है और वीडियो को आगे की तरफ फैला देना है। बाकी हैप्पी न्यू ईयर, बाय बाय।